हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। आज हम बनाएंगे अदरक का हलवा। हमने 250 ग्राम अदरक लिया है, जिसमें हमने इसको छील के धो के इसको मिक्सी ग्राइंडर में पीस लिया है। इसको थोड़ा दरदरा सा पीसना है और इसको पीसने के बाद इसको कटोरी में निकालेंगे हम। कटोरी में निकालने के बाद हमने इसमें घी में पकाना है, इसलिए कढ़ाई गरम हो गया है। हमने 2 चम्मच इसमें घी लिया हुआ है। घी को गरम कर ले और इसमें थोड़ा सरसों का तेल भी डालेंगे। और इसको चलाते गरम हो जाने दे। उसके बाद हमने जो पीसा हुआ अदरक था, अब इसमें हम इसको डालेंगे। इसको फ्राई करना है, पूरा ही भून लेना है जब तक ये ब्राउन कलर में ना हो जाए। और ये हम लोग ने इसमें शुगर नहीं लिया हुआ है, ब्राउन शुगर लिया हुआ है, चीनी नहीं लिया, गुड़ लिया हुआ है इसमें। आप तो चीनी भी ले सकते हैं। इसको ऐसे ही भूनते रहना है जब तक ये भूरी कलर ना हो जाए। ये हो गया है। अब इसको पूरा हम चलाएंगे बढ़िया से जब तक ये तेल ना छोड़ दे। अब ये तेल छोड़ चुका है। अब इसको बढ़िया से और पकाएंगे। अब ये तेल छोड़ चुका है पूरा ही। अब इसमें हम गुड़ डालेंगे। इसमें हम 200 ग्राम गुड़ लिए हुए हैं। आप चाहे तो चीनी भी ले सकते हैं इसमें। और इसको ब्राउन हो जाने के बाद गैस बंद कर दे, नहीं तो ये फट जाएगा। ये बढ़िया से नहीं बन पाएगा, ये बहुत हार्ड हो जाएगा। इसीलिए गैस आप बंद कर दें और ऐसे ही चलाते रहें। और इसको पूरे मतलब कि जब तक ये मिक्स ना हो जाए ऐसे ही चलाते रहें। और इसको आप पूरी ठंडी में खा सकते हैं। इसको ये एक बार बनाने के बाद 10-15 दिन तक आपका चल जाएगा। आप ज़्यादा बना सकते हैं। हमने अभी ये 250 ग्राम बनाया था।